लिटिल सोल्जर स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्ताने आयोजन विद्यार्थ्यांनी सादर केला उत्तम कार्यक्रम लिटिल सोल्जर प्री स्कूल मध्ये स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्ताने मुलांकडून रिसायकलिंग प्रोजेक्ट एक विशेष प्रदर्शन आयोजित करण्यात आले या आयोजना अंतर्गत मुलांनी विविध रिसायकलिंग प्रोजेक्ट्स प्रदर्शित केले आणि देशभक्तीशी संबंधित सांस्कृतिक कार्यक्रम सादर केले जे प्रेक्षकांना खूप आवडले ओळ आणि माताने म्हणून जुने कागद प्लास्टिकच्या बाटल्या आणि इतर बेगात बेकार वस्तूंचा वापर करून सुंदर आणि उपयुक्त वस्तू तयार केल्या या प्रोजेक्टचा उद्देश मुलांमध्ये पर्यावरणाच्या जा प्रति जागरूकता वाढवणे आणि त्यांना सृजनशील क्रियाकला क्रियाकलापांच्या माध्यमातून शिकण्याचे संधी प्रदान करणे हा होता या कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी अलज मंदूर सौदागर साहेब होते आणि प्रमुख पाहुण्यांमध्ये समाजसेवक सिराज खान मसूर सौदागर सचिव सादिक खान काजी शोयब मौली वाहेर मौली उमर साकीब सौदागर नसरीन फौजिया फिरदोस आणि इतर मान्यवर सर्व पालक उपस्थित होते हा कार्यक्रम प्री स्कूलचे प्रमुख वसीन परवे सर यांच्या मार्गदर्शनाखाली करण्यात आला सोसायटीचे अध्यक्ष अंदाज मुदतसिंह सौदागर सर यांनी आपल्या भाषणात शिक्षण आणि देशभक्तीच्या महत्वांवर जोर देत मुलांना आणि उपस्थित जनसमुदायाला प्रेरित केले त्यांनी सांगितले की मुलांना शिक्षणासोबतच देशप्रेमाच्या मूल्याचे शिक्षण देणे आवश्यक आहे जेणेकरून ते चांगले नागरिक बनू शकतील कार्यक्रमाच्या शेवटी मुलांना आणि उपस्थित लोकांना मिठाई वाटण्यात आली आणि राष्ट्रगीतांसह समारंभाचा समारोप करण्यात आला ज्या सर्वांनी उत्साहाने सहभाग घेतला मदत सौदागर फोर न्यूज पंडित जवाहरलाल नेहरू नेताजी सुभाष चंद्र बोस और भगत सिंह और कई हमारे उम्मा इक्राम ने इस देश के आजादी में इस देश को आजाद करने के लिए अपने जानों की कुर्बानी आज का ये दिन हमें ये सोचने का मौका देता है कि हम अपनी इस आजादी का सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं आजादी का मतलब सिर्फ अपने हुकूम को हासिल कर लेना नहीं है बल्कि अपनी जिम्मेदारियों को समझना भी है। हमें इस देश में एक बाशर शहरी बनकर जिंदगी गुजारना चाहिए एक बाशूर शहरी बनना चाहिए जो कि न सिर्फ अपने हुकूम की हिफाजत करे बल्कि अपने मुल्क की तरक्की में भी अपने हिस्सा वैसे तो हमारा मुल्क साइंस और टेक्नोलॉजी तालीम और जरात इन जैसे कई शोबों में तरक्की कर रहा है लेकिन आज भी अभी भी स्पेशल हमारी कौम को बेरोजगारी और खसूस तौर पर तालीम की कमी की जैसी चैलेंजों का सामना करना पड़ रहा है। तालीम हमारे जिंदगी का सबसे अहम हिस्सा है और ये तालीम ना सिर्फ हमें इल्म अदा करती है बल्कि हमें सही गलत अच्छा बुरे की तमीज करना भी सका तालीम के जरिए ही हम अपने मुल्क के अच्छे शहरी बन सकते हैं और अपनी जिम्मेदारियों को अच्छी तरीके से निभा भी सकते हैं ये तालीम याफ्ता बच्चे जो यहाँ पर तालीम हासिल कर रहे हैं ये मुस्तफिल मेंशरे के अच्छे से बन सकते हैं और के मसाइल समझ कर उन्हें हल करने के लिए भी मदद कर सकते हैं और इन्हीं बच्चों की हासिल करदा तालीम की वजह से मुस्तफिल में एक मजबूत और बादशाह कौम का ईजाद होती है बादशाह कौम की इजाजी तो लिहाजा हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम सबको तो मिलकर कि हमारे बच्चों को अच्छी तालीम कैसे मिले इनकी तालीम को फरोह कैसे मिले ये हम सबको तो मिलकर के कोशिश करनी चाहिए तो आज इस योम आजादी के मौके पर हम ये सब तो मिल करके अहद कि भाई हम अपने बच्चों की तालीम को अहमियत तो आज इस जो में आजादी के मौके पर हम सब मिलकर ये यकीन बनाए कि हम अपने बच्चों को और उनकी तालीम के अहमियत को समझेंगे और उसे करेंगे। अब इसके लिए हम सबको मिलकर के जो मेहनत करना है तो वो किस तरीके से करना है कि भाई हमको जो हमारे अतराज में आस पास में जो भी बच्चे हैं उन सबको तालीम के अहमियत को समझाना है वाले को भी बताना है तो अब इसके लिए हमको जो है तो सबको मिलकर मेहनत मिलक करना पड़ेगी सबका साथ जो सबका विकास जो चल रहा है वो भले ही अमल में ना आए लेकिन यहाँ पर आपका साथ और हमारे साथ रहेगा तो जरूर इन बच्चों का विकास होगा इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूँ तो। और इसके अलावा वसीम सर ने जो यहाँ पर आप सबको बताया है आप सबसे जो कहा है कि की आपने आपके बच्चों का फ्यूचर जो है तो फ्यूचर के लिए हमें चुना है उसके लिए मैं खुद आपका शुक्रगुजार गुजार हूँ और इनसे अल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपने जिस तरीके से हमको चुना है इसी तरीके से फ्यूचर में इंशाल्लाह तुम्हारे बच्चों को जो है तो आगे देश के लिए चुना जाएगा बस इतनी बात बोलकर मैं अपने बोला